नमस्कार साथियों, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि जो टाइपिंग की स्पीड है वो कैसे कैलकुलेट की जाती है कि हमारी कितनी स्पीड आए जब हमारे पूरे नंबर मिले। ये 2018 की जो भर्ती थी उसका सेकंड फेज़ था, उसका नोटिफिकेशन है। इसमें से हम केवल हमारे काम की चीज़ देखते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहली बात तो ये है कि टाइपिंग के लिए कितना समय मिलेगा। तो हिंदी टाइपिंग या इंग्लिश टाइपिंग जो भी है सभी के लिए आपको यहाँ पर 10-10 मिनट का समय मिलने वाला है और कुल अंक जो रहेगा वो 25 नंबर का रहेगा, जिसमें मिनिमम आपको 9 नंबर लाने हैं। अब गति का परीक्षण कैसे होगा कि आपकी स्पीड कितनी आ रही है, तो ये आपको पता चल चुका है। 25 अंक का पेपर होगा, 10 मिनट का समय दिया जाएगा। दूसरी बात, जैसे जो आपको टाइप करने के लिए दिया जाएगा तो इंग्लिश में जो आपका पैराग्राफ होगा वो 500 शब्दों का होगा। इंग्लिश का पैराग्राफ कितने का होगा? 500 शब्दों का होगा। और इसी प्रकार से हिंदी का जो पैराग्राफ है वो 400 शब्दों का है। अब यहाँ पर हम इंग्लिश की टाइपिंग की स्पीड कैलकुलेट करते हैं कि स्पीड कैलकुलेशन कितना होता है। यहाँ पर देखिए एक बात लिखी हुई है कि अंग्रेजी में प्रत्येक सही शब्द पर 0.05 अंक निर्धारित होंगे। यदि आपकी कोई किसी भी प्रकार की गलती हो जाती है तो नंबर आपके नहीं कटेंगे, लेकिन आपका जो सही शब्द है वो आपका गलत हो जाएगा, तो आपके शब्द कम हो जाएंगे। किस प्रकार से होंगे, एग्जाम्पल के तौर पर आपको समझाता हूँ पूरा। ये मैंने एक कैलकुलेशन कर रखी है यहाँ पर कि यहाँ पर लिखा हुआ है सही शब्द के लिए अंक अंग्रेजी में 0.05 होंगे, जैसा कि आप नोटिफिकेशन में देख चुके हैं। कुल शब्द आपको पैसेज में 500 दिए जाएंगे, यानी कि 500 को आप मल्टीप्लाई 0.05 से करेंगे तो कुल अंक हमारे कितने हो गए? 25। तो 25 अंक का आपका पेपर है, ये स्पष्ट है। इस प्रकार से 25 नंबर आए हैं। दूसरा, आपको समय दिया जा रहा है 10 मिनट का और शब्द आपको अंग्रेजी के दिए जा रहे हैं कितने? 500 शब्द। अब यहाँ पर हम स्पीड कैलकुलेट करते हैं तो 1 मिनट में आपके जो शब्द हैं, वर्ड पर मिनट स्पीड जो है आपकी, 500 में जब 10 का भाग देते हैं तो कितना आता है? 50 आएगा। यानी कि 1 मिनट में आपके कितने शब्द टाइप होने चाहिए? 50 होने चाहिए। मतलब यदि आपकी स्पीड 50 की है तो आपको पूरे 25 मार्क्स मिल जाएंगे। लेकिन सपोज कीजिए कि इन 500 शब्दों में से आपने 10 शब्द गलत कर दिए, यानी कि 490 जो शब्द आपने सही टाइप करे। कितने करें? 490 शब्द हमारे कितने सही हुए हैं? 490। 490 आप कितनी देर टाइम में कर रहे हैं? 10 मिनट। कितने मिनट में कर रहे हैं? 10 मिनट में। स्पीड आई आपकी 49 की, स्पीड डाउन हो चुकी है। दूसरा, नंबर कैलकुलेट करते हैं कि 490 शब्द लिखने पर सही आपको कितने नंबर मिलेंगे। तो 490 को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे 0.05 से तो कितना आता है? यहाँ पर देखिए 24.5। तो शब्द हमारे कितने नंबर मिलेंगे? यहाँ पर हमको 25 में से 24.5 नंबर। इस प्रकार से नंबर यहाँ पर कैलकुलेट करे जाएंगे। आपको केवल स्पीड पर ही ध्यान नहीं देना है। ये नहीं कि हमारी 50 की स्पीड हो गई हमारा काम हो जाएगा। स्पीड के साथ साथ आपको अपने शब्दों पर भी ध्यान देना है कि त्रुटि ना हो। आपकी जो कम से कम त्रुटि करनी है, साफ लिखना है, सही लिखना है आपको यहाँ पर। अब जो त्रुटि है वो किस प्रकार से होती है, देखिए यहाँ पर स्पष्ट लिख रखा है कि गलत वर्ण, शब्द या अंक लिखना। क्या आपने एस की जगह डी लिख दिया, गलत टाइप हो गया आपसे, या कोई शब्द आपसे छूट गए, या कोई शब्द आपने डबल लिख दिया, पुनरावृत्ति कर दी, विराम चिन्हों का प्रयोग नहीं करा आपने, गैप जो देना था, स्पेस देना था वो नहीं दिया आपने, वर्ड जो है स्मॉल है कैपिटल है वो आपने सही नहीं लिखे, हिंदी में मात्राओं का ध्यान नहीं दिया आपने। बहुत सी ऐसी गलती जो आपको दिखने में नज़र नहीं आती लेकिन कंप्यूटर बताता है। जैसे कि आपको हिंदी में लिखना है केवल, तो आप क्या करेंगे? कै के लिए डी टाइप करेंगे। उसके बाद में मात्रा के लिए आप एक ही मात्रा के लिए एस। अब आपसे हुआ क्या कि एस काफ़ी बार रिपीट हो चुका है, अब वो मात्रा पे मात्रा दबती जाएगी, उसी के ऊपर रहेगी, आपको दिखेगी नहीं। तो आपको नहीं दिखेगी लेकिन कंप्यूटर तो क्या है, एरर बताएगा और आपकी त्रुटि वहाँ पे क्या होगी? काउंट होएगी। इसी प्रकार से वर्णों का टंकन, कि जैसे आपको पे लिखना है, क्या लिखना है? पे, तो आप पे लिखते हैं आई से, स्मॉल आई से। अब आपने क्या किया कि शिफ्ट के साथ में आई दबाया, आधा पे बन गया, और आपने के दबाया और उसके आगे क्या हुआ?
आधा पे बना और उसको वो पूरा बना दिया। तो इस प्रकार से भी ये भी क्या है, एरर है। तो इस प्रकार से ये जो त्रुटियाँ होंगी आपकी, इनको कंप्यूटर काउंट कर लेगा और यहाँ पर आपके नंबर कम होते हैं। तो आपको ये एरर से बचना है ज़्यादा से ज़्यादा। स्पीड के साथ साथ आपकी शुद्धता भी होनी चाहिए लिखने की। तो आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम हिंदी की टाइपिंग की चर्चा करेंगे कि हिंदी के लिए क्या स्पीड होनी चाहिए। हो सके तो आप खुद कैलकुलेट करने की कोशिश करें।